हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों देख सकते हैं आज मेरे पास एक ब्लूटूथ स्पीकर। तो ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है दोस्तों, ये चालू नहीं हो रहा है और चालू ना होने का ये मेन प्रॉब्लम जो है, देख सकते हैं यहाँ पे ये लाइट जो है धीमा सा जल रहा है, लेकिन ये चालू नहीं हो रहा है। तो ये चालू ना होने का जो मेन प्रॉब्लम है वो यहाँ पर है, आपको पहले दिखा देते हैं। तो बहुत सारा जो ब्लूटूथ स्पीकर है उसमें ये प्रॉब्लम होता है। यहाँ पे देख सकते हैं चार्जिंग का जो पोर्ट है वो अंदर जा चुका है। ठीक है, यहाँ पे चार्जिंग का जो पोर्ट है वो अंदर जा चुका है। तो आज हम इसे रिपेयर करने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं चार्जिंग का पोर्ट ना होने पर आपका जो ये ब्लूटूथ स्पीकर होता है ये चार्ज नहीं होता है, तो ये बजता नहीं है। देखिए यहाँ पे ये चल नहीं रहा। ठीक है, तो आज हम इसे रिपेयर करेंगे। देख सकते हैं इसका जो ऊपर का रबर होता है इसे आपको हटाना है। तो यहाँ पे धीरे धीरे ऊपर का जो रबर होता है इसे आपको हटा लेना है। तो देखिए यहाँ पे ये जो है गोंद से लगा रहता है। तो यहाँ पे इसका ऊपर का जो देख सकते हैं रबर है इसे हटाना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको 5 स्विच मिलेगा। तो यहाँ पे ही आपको जो है देख सकते हैं यहाँ पे नट का पॉइंट मिलता है। ये वाला पॉइंट जो है नट का है, ये वाला, ये 3। तो ये वाला 3 में जो है आपको इसका नट जो है वो खोल लेना है। ठीक है, तो यहाँ पे तीनों नट जो है आपको खोल लेना है। तो तीनों नट खोलने के बाद आपका जो ये सर्किट बोर्ड है वो आराम से जो है बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों नट खोलने के बाद दोस्तों इसको आपको धीरे धीरे करके हिलाना है। हिलाने के बाद आपको यहाँ पे इसका सर्किट बोर्ड दिख जाएगा। ठीक है, तो जितना भी स्क्रू है आपको साइड में रख देना है। बाद में जो है आपको जब ये लगाना है तो काम पे आएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे इसका चार्जिंग का पोर्ट जो है वो गिरा हुआ है। देख सकते हैं ये रहा इसका चार्जिंग पोर्ट जो इसका मदरबोर्ड से उखड़ गया है। आप चाहे तो इसे भी लगा सकते हैं या दूसरा जो चार्जिंग का पिन होता है उसे भी लगा सकते हो। तो चार्जिंग पोर्ट जो है मेन बोर्ड से जो है अलग हो चुका है। तो सिंपल से आपको यहाँ पे देखना है कहाँ पे इसका जो है बैटरी का कनेक्शन है और कहाँ पे इसका स्पीकर का कनेक्शन है। बेसिकली यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों 2 कनेक्शन आपको दिख रहा है, एक जो है ये वाला और दूसरा जो है ये रेड वाला। देख सकते हैं ये रेड वाला जो कनेक्टर है दोस्तों ये आपका बैटरी का कनेक्टर है और ये जो व्हाइट वाला कनेक्टर है देख सकते हैं नॉर्मल सा ब्लैक एंड व्हाइट का वायर है। और एक वायर में 2-2 करके वायर होता है। देख सकते हैं यहाँ पे एक वायर में 2-2 करके वायर है, मतलब अंदर जो स्पीकर है वो 2 स्पीकर होता है। तो यहाँ पे सिंपल से आपको क्या करना है, यहाँ पे स्पीकर का जो वायर है इसे पहले खोलना होगा। उसके बाद आपको बैटरी का जो कनेक्टर है वो खोलना होगा। ठीक है, तो बैटरी का और स्पीकर का कनेक्टर मैंने जो है खोल दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सर्किट बोर्ड जो है इसे आपको यहाँ पे देख सकते हैं एक स्क्रू लगा हुआ होता है। तो स्क्रू को भी आपको यहाँ पे जो है खोलना होगा। तो स्क्रू खोलने के बाद ही आप यहाँ पे जो टूटा हुआ जगह है, मतलब आपका जो यहाँ पे ये चार्जिंग का पिन है ये जहाँ पे लगा हुआ था, तो वहाँ पे आपको देखना है कि कहाँ से ये उखड़ गया है। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने एक स्क्रू जो है खोल दिया है। तो यहाँ पे दोनों ही स्क्रू आपको अच्छे से खोल लेना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों ही स्क्रू जो है मैंने खोल दिया है। ठीक है, तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पे सर्किट बोर्ड है ये अब जो है बाहर निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ये सर्किट बोर्ड जो है वो बिल्कुल बाहर निकल गया है। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पर इसका चार्जिंग का कनेक्टर लगा हुआ था, लेकिन यहाँ पे आप जो है चार्जिंग का कनेक्टर नहीं लगा सकते क्योंकि इसका जो बॉडी का पार्ट है, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं इससे उखड़ गया है, इससे बिल्कुल जो है उखड़ गया है। यहाँ पे आप दूसरा इस तरह का कनेक्टर नहीं लगा सकते। तो इसके ऑल्टरनेटिव में आप जो कनेक्टर लगा सकते हैं वो है ये वाला कनेक्टर। देख सकते हैं ये वाला कनेक्टर आप इजीली लगा सकते हैं। ये भी आपका जो है माइक्रो यूएसबी वाला है। आप यहाँ पे टाइप सी का चार्जर भी इस तरह का मिल जाता है जो आपका पिन होता है। तो इसे आपको सेट करना है। तो यहाँ पे ये वाला जो कनेक्टर है ये आपको 5 रुपये में लोकल मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों ये जो माइक्रो यूएसबी वाला पोर्ट है तो इसमें जो छोटा वाला पिन होता है वो आपका पॉजिटिव होता है और बड़ा वाला पिन जो है वो नेगेटिव होता है। तो सिंपल से आप यहाँ पे इस तरह से पिन को रख के यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव का जो वायर है उसे सोल्डर कर दीजिए। ये जो सोल्डर है ये बहुत ही सिंपल सा सोल्डर है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक साइड जो है सोल्डर कर दिया है, तो दूसरी साइड भी मैंने यहाँ पे सोल्डर कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपका 6 इंच का एक वायर रखना है। वायर को कहाँ पर सोल्डर करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। हमारा जो चार्जिंग पिन होता है वो 5 पिन के साथ होता है। तो यहाँ पे आपको 2 पिन जो है आपको मिलेगा। तो इसका कनेक्शन कैसे करना है वो मैं आज आपको दिखाऊंगा। ये बहुत ही ईजी है, इसके लिए आपको कोई मल्टीमीटर की ज़रूरत नहीं है। सिंपल से आपको क्या करना है, सिंपल से आपको यहाँ पे जो भी ग्राउंड है ग्राउंड में आपको जो है थोड़ा सा सोल्डर कर देना है। तो देखिए यहाँ पे कोई भी ग्राउंड में आपको जो है थोड़ा सा सोल्डर कर देना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं हमारा चार्जिंग का जो यहाँ पे पिन है। तो यहाँ पे सिंपल से आपका जो है चार्जर को लगाना है। ठीक है, यहाँ पे सिंपल से आपको चार्जर का लगाना है। तो लगाने के बाद आपका ये वाला रेड वाला जो पिन है, रेड वाला पिन देख सकते हैं, मतलब रेड वाला जो वायर है इसे आपको टच करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एलईडी है। तो पहले आपको बॉडी में टच करना है। बॉडी में टच करने से क्या होता है दोस्तों, आपका स्पार्क होगा, मतलब कनेक्शन ठीक नहीं है। अगर पीछे का यहाँ पे रेड कलर का एक एलईडी होता है, अगर वो जलेगा मतलब आपका कनेक्शन सही है। तो यहाँ पे एक एक करके जो आपका 5 पिन है 5 पिन में टच करना है।
तो 2 नंबर पिन में मैंने टच किया है, देख सकते हैं यहाँ पे 2 नंबर पिन में मैंने टच किया है। उसके बाद आपको जो है 3 नंबर पिन में टच करना है। यहाँ पे इस तरह से जो है आपको पिन में टच करना है, ठीक है। तो अगर ठीक होगा तो ये लाइट जल जाएगा। देखिए यहाँ पे हमारा रेड लाइट जो है वो जल रहा है, मतलब यहाँ पे मैंने जो है 5 नंबर पिन के साथ जो है वो कनेक्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक बार दिखा देते हैं। तो यहाँ पे मेरा जो 5 नंबर पिन होता है, 5 नंबर पिन के साथ मैंने यहाँ पे कनेक्ट किया है। तो देखिए यहाँ पे 5 नंबर पिन के साथ कनेक्ट करने पर हमारा जो एलईडी है वो जल पड़ता है, ठीक है। तो इसी तरह से जो है आपका ये वाला कनेक्टर आराम से लगा सकते हैं। ये रेड वाला वायर जो है आखिर के साइड में, मतलब जो 5 नंबर पिन होता है उसमें आपको जो है सोल्डर कर देना है। सोल्डर कर देने के बाद दोस्तों आपका कनेक्शन जो है वो बिल्कुल यहाँ पे ठीक हो जाएगा। तो देखिए मैंने सोल्डर कर दिया है, हमारा एलईडी जो है वो जल रहा है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ और चेक करना है, अगर आपके पास मल्टीमीटर हो तो ही करना। तो यहाँ पे हमारा बैटरी का कनेक्शन देख सकते हैं, रेड वाला है, और ये रहा इसका पिन। तो सिंपल से आपको मल्टीमीटर को यहाँ पे 20 वोल्ट डीसी पे रखना है। डीसी के रखने के बाद आपको यहाँ पे बैटरी में पॉप टच करके देखना है कि बैटरी यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका वोल्टेज देखिए, यहाँ पे 4.25 वोल्ट जो है वो आ रहा है, मतलब बैटरी चार्ज होने के लिए 2.5 वोल्ट या 2.2 वोल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा वोल्टेज जो है वो बिल्कुल आ रहा है। अभी जो हमारा बैटरी है यह आराम से चार्ज भी होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे बैटरी लगा के देखते हैं कि ये चालू होता है कि नहीं। तो हमारा बैटरी जो है यहाँ पे कनेक्टर के साथ कनेक्ट था। तो ये रहा हमारा बैटरी का कनेक्टर। तो यहाँ पे रेड वाला होता है, ये वाला कनेक्टर है। तो यहाँ पे कनेक्टर को लगा के देखते हैं कि ये चलता है कि नहीं। तो देखिए मैंने कनेक्टर को जो है वो लगा दिया है। तो दोस्तों हमारा चार्जिंग पिन से जो है ये चार्ज हो रहा है। आप चाहे तो यहाँ पे कहीं पर भी छेद करके ये चार्जिंग का जो पिन है वो लगा सकते हैं, ये कनेक्टर यहाँ पे जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे इसे चालू करके देखेंगे कि ये चालू होता है कि नहीं। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो ये ब्लूटूथ है अभी चलने लगा है, और बहुत ही अच्छे से जो है इसका वॉइस साउंड जो है आ रहा है। तो चलिए दोस्तों इसे फिक्स कर लेते हैं और इसे यहाँ पे जो है कहीं पर भी इस साइड में सेट कर लेते हैं। तो पुराना वाला पोर्ट था उसे जो है उसका छेद थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कनेक्टर को इस तरह से लगा देना है, ठीक है। सिंपल सा इस तरह से लगा देने के बाद आपको जो है यहाँ पे स्पीकर का और बैटरी का कनेक्शन जो है वो जोड़ देना है। यहाँ पे और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल से यहाँ पर ही आपका जो है कनेक्टर रहेगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक बार जो है चार्ज करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पे ये रहा हमारा चार्जिंग पोर्ट। तो यहाँ पे चार्जर लगाने पर देखिए हमारा एलईडी जो है वो जल रहा है, मतलब हमारा जो कनेक्टर है वो अच्छे से काम कर रहा है। अभी स्पीकर का कनेक्टर स्पीकर के साथ लगाना है, यहाँ पे स्पीकर का जो कनेक्टर है स्पीकर के साथ लगाना है, और बैटरी का जो कनेक्टर है यहाँ पे बैटरी के साथ आपको सिंपल से कनेक्ट करना है। देखिए यहाँ पे मैंने इसके साथ कनेक्ट कर लिया है, और आपको जिस तरह से ये असेंबल था उसी तरह से आपको यहाँ पे सिंपल सा असेंबल कर लेना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने इसको जो है अच्छे से यहाँ पे सेट कर दिया, ठीक है। सेट करने के बाद ऊपर का जो जितना भी स्क्रू ने आपको ओपन किया था, तो यहाँ पे स्क्रू को आपको ऊपर डाल देना है। तो यहाँ पे हमारा जो ये प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो चुका है। तो स्क्रू करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर का जो ढक्कन है उसे भी डालना है। देखिए यहाँ पे ये फिक्स हो गया है। तो यहाँ पे हमारा एलईडी जो है वो देखिए यहाँ पे जल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ब्लूटूथ जो है वो बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।